हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रहा हूँ कढ़ाई मटन। जिसके लिए हमने ले रखा है 1 केजी मटन, और ये हमारे खड़े मसाले, और ये हमारे पिसे मसाले, और ये 4-5 प्याज हैं, और ये अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट है, और ये हमारा मटन मसाला। इन्हीं सब चीज़ों से हम बनाएंगे कढ़ाई मटन। और कढ़ाई मटन बनाने के लिए सबसे अच्छा होता है सरसों का तेल। और खड़े मसालों के लिए मैंने ले लिया है ये बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, तेज़पत्ता, जीरा, और ये पिसे मसालों में अपना वही हल्दी है और मिर्च है, धनिया है, गरम मसाला, नमक, ये है। दोस्तों, सबसे पहले हम अपने खड़े मसालों को थोड़ा भूनते हैं। ये हमारे खड़े मसाले हैं, अब इनको थोड़ा सा भून लेते हैं। दोस्तों, हमने इसमें अब 150 ग्राम तेल डाल दिया है, और ये तेल मेरा बॉईल हो चुका है। अब इसमें डालते हैं अपने खड़े मसाले। उसके बाद तुरंत डालते हैं प्याज। मेरा प्याज जो है ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसमें डाल लेना है मटन, और मटन ही अब डाल लेना है मटन के बाद मटन की कस के भुनाई करनी है। और इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाल लेंगे, और थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे। अब ये हमारा मटन भुन चुका है, तो इसमें हम डालते हैं खड़े अपने जो पिसे मसाले थे वो अब डालते हैं। और पिसे मसाला डालने के बाद इसकी कम से कम 2 मिनट मसालों को पकाएंगे। दोस्तों, हमारे पिसा मसाला जो भी था वो भी अच्छे से पक चुका है। अब इसमें जितनी ग्रेवी करनी है उतना पानी डालेंगे, उसके बाद इसको ढक देंगे पकने के लिए। तो ये हमारा कढ़ाई मटन रेडी हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी धनिया डालेंगे इस पर, और बहुत अच्छी स्मेल आ रही है इसमें। और अभी हम इसको टेस्ट करके बताएंगे कि ये कढ़ाई मटन कैसा बना है। और ये हमारा मटन और ये हमारा सलाद, अब इसको हम टेस्ट करेंगे। बहुत अच्छे से पक चुका है। चावल के साथ टेस्ट करके हम देखते हैं, ग्रेवी के साथ। बहुत ही बढ़िया बना हुआ है, एक बार ट्राई करना अभी लोग।